अगर आप पहाड़ों पे नहीं घूमते ना, पहाड़ों पर नहीं चलते, आप चाय नहीं पीते, मौसीकी नहीं सुनते, शायरी नहीं पढ़ते, बारिश में नहीं भीगते, किताबें नहीं पढ़ते, दरिया के किनारे बैठकर मौसीकी नहीं सुनते, चांदनी रातों से इश्क नहीं करते, अपनी ज़ात से मोहब्बत नहीं करते, तो फिर जनाब आपको मौत नहीं आनी, क्योंकि आप पहले से ही मर चुके हैं।